नमस्कार दोस्तों, मैं आपको खांसी का एक अचूक नुस्खा बताने जा रहा हूं। आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि डॉक्टरी से जो भी रिलेटेड वीडियो होंगी वो आपको तुरंत मिलेंगी। मैं आपको बता रहा हूं कि आपको ये 4 चीज़ें लेकर रखनी होंगी। एक पीपल, शहद, अदरक और लौंग। इन सबको पीस करके आप शहद में मिला करके एक एक चम्मच सुबह शाम खाएंगे तो आपकी खांसी एक ही दिन में ठीक हो जाएगी।